ये मौसम है जब पत्तियां जुदा हो जाती हैं, लेकिन पत्तियों का जुदा होना भी तो जरूरी है। फिर बसंत आता है, उम्मीद करते हैं सर की लाइफ में भी नई पत्तियों का बसंत आ जाएगा। सर से हमारी ज्यादा तो मुलाकात नहीं हो पाती है, हम लोग प्राइमरी विंग पे रहते हैं, लेकिन सर से जो असेंबली की मुलाकात है उस पर मैंने कुछ लाइनें लिखी हैं। उसके पहले मैं शेयर करना चाहूंगा कि इतिहास के पन्नों में जब आप पलट के देखते हैं तो आपको दिखाई देता है कि बंगाल एक ऐसा क्षेत्र रहा है जहाँ पर विद्वता कुछ ज़्यादा ही भरी हुई है, चाहे आप गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर से लेकर बंकिम चंद से लेकर सुरेंद्रनाथ बनर्जी और माइकल मधुसूदन, जो भी आप नाम खोजना चाहेंगे बहुत समय लग जाएगा। तो जब मैंने स्कूल ज्वाइन किया था तो मैंने भी एक्सपेक्ट किया था कि शायद कुछ नया सीखने को मिलेगा, और सीखने को मिला। इंग्लिश वर्ड्स थोड़ा सा मेरा बहुत अच्छा तालमेल नहीं था, मुझे लगता था एक ही इंग्लिश के लिए, एक ही वर्ड के लिए कई सारे इंग्लिश वर्ड्स होते हैं, क्यों? शायद सर ने समझाया कि इंग्लिश का भी एक इमोशन होता है, हर वर्ड्स के साथ कुछ नए इमोशंस जुड़े होते हैं और वो यूज़ किए जाते हैं। तो दो लाइनें हैं, शब्द कुछ खुदा से हो गए, मेरे लिए इंग्लिश के शब्द कुछ खुदा से हो गए थे, लेकिन आप मिले और हम खुद से जुदा से हो गए। शायद अब नई शब्दों को सीखने में उतनी कठिनाई नहीं होती है। ज्यादा समय ना लेते हुए मैंने अपनी कविता स्टार्ट करना चाहूंगा। विदा, विदा ये शब्द है ये खास है, विदा ये शब्द है ये खास है, ये एक अजब एहसास है। विदा ये शब्द है ये खास है, ये अजब सा एहसास है, ये अक्षरों का ही मेल नहीं, ये कुछ शब्दों की तलाश है। विदा यहाँ विशेष यादों का वादा है, ध्यान दीजिएगा, तो विशेष यादों का वादा, विदा, विदा यहाँ विशेष यादों का वादा है, आंसू जहाँ कम मुस्कान ज्यादा है। आंसू दो तरह से वफा निभाते हैं, वैसे तो खुशी गम सब में साथ आते हैं, मुस्कान सिर्फ खुशी में आते हैं, लेकिन यहाँ विशेष यादों का वादा है, आंसू जहाँ कम मुस्कान ज्यादा है। विदा यादों के बादल लाते हैं, विदा यादों के बादल लाते हैं, मन की धरती को भिगाते हैं, भीगना भी धरती का जरूरी है, तभी तो नई कोपले लेके वे आते हैं। तो जब विदा के बादल छाते हैं मन की धरती को धुल जाते हैं, विदा के समय मन के गिले सिपे भी मिट जाते हैं, मन की बगिया में नए फूल फिर से खिल जाते हैं। तो ये विदा नकारात्मक नहीं है, विदा नए सृजन से जुड़ती है, घावों को ये भरती है, नवजीवन पर ये फपती है। सर के नाम का ये अर्थ है नवजीवन, तो मैंने थोड़ा सा इसको वो किया है। विदा नए सृजन से जुड़ती है, घावों को ये भरती है, नवजीवन पर ये फपती है, विदा मौसम में बसंत है, विदा मौसम में बसंत है, विदा का मौसम आता है, मन में पतझड़ सा छा जाता है, पर पतझड़ भी तो जरूरी है, नए पत्तों का ये बसंत लाता है। विदा ये शब्द है ये खास है, ये एक अजब एहसास है। थैंक यू।